दुनिया की 3 ऐसे अनोखे बाइक जिन्हें खरीदने के लिए खुद योगी जी को अपना बुलडोजर बेचना पड़ेगा। और लास्ट वाला बाइक को देखकर आपका भी रिएक्शन बिल्कुल ऐसा ही होगा। लेकिन उससे पहले क्यूट गर्ल हो तो लाइक करो और हैंडसम लड़के हो तो लाइक करके सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में अपना प्यारा नाम लिख दो। अगर आप इनमें से कुछ नहीं करोगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आप कुछ और ही हो। नंबर 1, सबसे पहले इस बाइक को देखो जो सिर्फ एक ही टायर पर चलता है। ये बाइक देखने में जितना मजेदार है चलाने में उतना ही मुश्किल। नंबर 2, अब इसे देखो, यामाहा का 3 टायर वाला बाइक। इस बाइक की कीमत इतनी ज्यादा है कि इसमें पेट्रोल डालने से पहले बैंक बैलेंस चेक करना पड़ता है। नंबर 3, अब लास्ट में इस मॉन्स्टर बाइक को देखो। इस बाइक को जो पहली बार देखेगा उसकी फट के हाथ में आ जाएगा। ये बाइक जब रोड पे आता है तो चारों तरफ भौकाल मच